तो एक ही चाबी में स्टार्ट, बंद करो फिर गाड़ी मारा चल। तो अभी एक चाबी में स्टार्ट हो रही, पहले का था जी 2-3 चाबी मारने बाकी स्टार्ट हो रही। आज गाड़ी है हमारे पास फोर्ड फिगो 2013-14 का मॉडल है फ्रेंड्स गाड़ी, और इस गाड़ी में कंप्लेंट है, ये गाड़ी जो है पिकअप नहीं ले रही है। सो दिखाने वाले हैं गाड़ी में प्रॉब्लम कहाँ पे है, वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। और जिस भाई ने चैनल सब्सक्राइब ना करा हो, चैनल को सब्सक्राइब कर ले नई नई वीडियो के लिए। तो दिखाते हैं गाड़ी में प्रॉब्लम कहाँ है। सबसे पहले जो है गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। ये गाड़ी जो है न्यूट्रल हो गई और गाड़ी को मारते हैं सेल्फ। तो ये बंद, तो ये अभी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो ये गाड़ी स्टार्ट हो गई, ये पिकअप देख सकते हो, ये खत्म पिकअप। और पिकअप क्यों खत्म है, इसमें ये सूरज वाली जो लाइट है, ये लाइट आ रही है, ये ब्लिंक कर रही है, और आरपीएम जो है इसका 2000 से ऊपर नहीं जा रहा है। तो गाड़ी में वाइब्रेशन है, गाड़ी पिकअप नहीं लेगी, क्योंकि जब आरपीएम जो इसका है, ये एक्सीलेटर देख सकते हो, पूरा एक्सीलेटर मैंने दबा लिया, ये पूरा दबा लिया, ये मैंने पूरा दबा रखा है, मगर इसका आरपीएम जो है आप देख सकते हो 2000 से ऊपर नहीं जा रहा है। उसमें सूरज वाली लाइट जो है फ्लैश कर रही है। तो गाड़ी को करते हैं बंद और गाड़ी में लगा के देखते हैं इसके अंदर क्या डीटीसी है गाड़ी में। तो ये जो है ये लगा दिया, ये लगाने के बाद में स्कैन करते हैं गाड़ी को। तो चलना है हमें डिवाइस में, और फ्रेंड्स धूप ज़्यादा है तो उसमें नहीं दिख रहा है, तो इसको ऐसा खड़ा कर लेते हैं। और डायग्नोस्टिक फोर्ड तो ऑटोमेटिक फिगो यस, सिस्टम सिलेक्शन और पीसीएम। रीड फॉल्ट कोड रिसीव। तो फ्रेंड्स इसमें देख सकते हो P1201-70 सिलेंडर 1 इंजेक्टर सर्किट ओपन शॉर्टेड मेमोरी में। तो इस डीटीसी को जो है क्लियर करते हैं, ये कंप्लीट हो गया है। देयर इज नो डीटीसी। तो गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, ये पूरा एक्सीलेटर आ गया, मगर ये एक्सीलेटर खत्म, क्योंकि जब सूरज की लाइट ब्लिंक करेगी तो एक्सीलेटर जो है इसका डाउन मार जाएगा। तो बैक आते हैं, उसमें वापस से इसको रीड करते हैं। तो फ्रेंड देख सकते हो इसमें सिलेंडर 1 इंजेक्टर ओपन शॉर्टेड। तो डिवाइस को जो है साइड में करते हैं, इसमें जो प्रॉब्लम है इंजन की साइड है इसमें, तो हमें डिवाइस जो है इसकी निकालना है, ये निकाल ली। और जैसे गाड़ी को बंद करके एक्सीलेटर लेते हैं तो गाड़ी एक्सीलेटर ले लेती है पूरा। तो ये बंद करते हैं और गाड़ी को सेल मारते हैं। जब ये सूरज की लाइट आ जाती है तो एक्सीलेटर खत्म हो जाता है, सूरज लाइट चली जाती है तो आरपीएम जो है इसका पूरा आ जाता है। तो दिखाते हैं गाड़ी में फॉल्ट कहाँ है। तो चलते हैं गाड़ी के इंजन में, गाड़ी को करते हैं बंद और इंजन में चलते हैं। एलगी लिया, फैन कवर खोलो, जैक खोलो, टैबलेट कवर। तो एयर फिल्टर जो है गाड़ी का, एयर फिल्टर बाहर निकलवाते हैं। तो फ्रेंड्स कवर जो था, एयर फिल्टर जो था बाहर आ गया है। तो अब इसमें इंजेक्टर जो है चेक करते हैं, इसका पकड़ो। तो दिखाते हैं इंजेक्टर शॉर्ट कैसे पकड़ाएंगे गाड़ी में, क्या किस तरीके से चेक करना है कि इंजेक्टर शॉर्ट मालूम चल जाए। तो मल्टीमीटर को जो है 20 पे लगा दिया, दिख रहा नंबर, दिख रहा नहीं दिख रहा है तो तुम सही से तो पकड़ो। तो ठीक है, तो इस तरीके से लगाना। इधर दिखा, इंजेक्टर तरफ दिखा। जैसे इसमें ये रेड कलर का जो वायर है, ये 20 पे लगाने के बाद में ये ग्राउंड पे लगाया बैटरी के। अब मल्टीमीटर दिखाओ, मल्टीमीटर दिखाओ, नीचे दिखाओ,
तो इसमें दिखा रहा है 156। अब इसमें दूसरी साइड चेक करेंगे, ये दूसरी साइड है। तो अब इसको इसमें लगाना है ब्लैक वाले बार में, और मल्टीमीटर को लगाना है ग्राउंड में। छोड़ रहा, तो ये 0-0 है, ये 0-0 कभी बता देता है और कभी छोड़ देता है। ये 0-0 आ रहा। वापस से लगाते एक बार और, ये इसने बताया और ये छोड़ा, ये छोड़ गया, ये बता के छोड़ गया। इसको परमानेंट बताने चाहिए, ये बताने लगा और ये छोड़ रहा है, ये बताया ऑटोमेटिक चला जाएगा। तो ये एक पहले नंबर का इंजेक्टर है और ये रहा हमारा दूसरे नंबर का इंजेक्टर। तो जैसे इसमें मैंने लगाया है और इसमें देख सकते हो ये नहीं जा रहा है, ये नहीं जा रहा। और ये रहा पहले नंबर का। तो ये जो है प्रॉब्लम कर रहा है, तो इसके लिए जो है दूसरा इंजेक्टर मंगवाते हैं और उसमें लगा के देखते हैं एक नंबर का सर्किट जो है इसका खत्म होता है डीटीसी या नहीं खत्म होता। तो ये कपलर जो है बाहर आ गया। तो अब इसमें इस तरीके से सप्लाई चेक करना है। 7 पॉइंट दिखा रहा। अब निकालते हैं इसका दूसरे नंबर का। 5 दिखा रहा। तो इंजेक्टर जो है इसका इंजेक्टर चेंज करते हैं, उसके बाद में देखते हैं हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं होती है। तो इंजेक्टर जो है इसका अलग से इंजेक्टर लगाते हैं, उसके बाद में देखते हैं इसको। फ्रेंड्स अब इसको स्टार्ट करते हैं। करो वाली स्टार्ट। एक्सीलेटर ले, थोड़ा नहीं बंद हो जाएगी। चाय बंद करके। तो ये कंडीशन है गाड़ी की। तो अब गाड़ी के मीटर पे चलते हैं। देखो हटा पे हटा। तो देख सकते हो सूरज भाई लाइट ब्लिंक कर रही है। तो अब करना क्या, इसमें देसी तरीका जो है, देसी तरीका यूज करते हैं। सब निकाला क्या, सब निकाले जाके करा दो। तो फ्रेंड इसके लिए जो है था इंजेक्टर जो है सेकेंड हैंड इंजेक्टर मंगा लिया है। तो इस इंजेक्टर को जो है कसना नहीं है, इसमें ऐसे ही लगा देना। लगा तो इसको जो है अलग से लगा देना इस तरीके से। फोर्ड फीगो में इंजेक्टर चेक कर सकते हो। करो गाड़ी को स्टार्ट। चलो न्यूट्रल है, करो। तो एक ही चाबी में स्टार्ट। बंद करो फिर गाड़ी मारो चल। तो अभी एक चाबी में स्टार्ट हो रही। पहले कहा था कि 2-3 चाबी मारने पाती, कहीं स्टार्ट हो रही कहीं भी बंद हो रही। तो अब सूरज की लाइट देखते हैं मीटर पे। सूरज की लाइट। तो फ्रेंड्स सूरज की लाइट देख सकते हो। सूरज की लाइट भी नहीं आ रही। आरपीएम लेते हैं गाड़ी का। तो आरपीएम भी देख सकते हो 2 से ऊपर नहीं आ रहा, 3 पे जाने लगा। और गाड़ी की जो स्टार्टिंग थी, स्टार्टिंग भी एक चाबी मारी। पहले कहा 2-3 चाबी मारना पड़ती थी। तो बगैर एक्सीलेटर की गाड़ी स्टार्ट हो रही है। तो काम जो था हमारा हो चुका है। तो अब इसका इंजेक्टर निकालने का जो प्रोसेस है वो बताते हैं। इसके लिए जो है इसका टैबलेट कवर अवर सारा सिस्टम जो है पूरा आइटम खोलेगा। उसके बाद फिटिंग करके दिखाते हैं गाड़ी में जो प्रॉब्लम आ रही थी वो प्रॉब्लम खत्म होती है या नहीं होती है। तो पूरा जो टैबलेट कवर खुलवाते हैं, इंजेक्टर जो है इसका इंजेक्टर चेंज करवाते हैं। तो फ्रेंड्स इंजेक्टर जो था इसका चेंज हो चुका है और काम थोड़ा ज़्यादा है, तो इसी वजह से जो है इंजेक्टर कवर खोलने का वीडियो नहीं बनाया है। तो अब इसमें डीटीसी चेक कराते हैं। इसमें अब डीटीसी एक नंबर का आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो इसमें चेक करते हैं डीटीसी और गाड़ी को स्टार्ट करके देखेंगे अभी। तो सबसे पहले जो है इसको डीटीसी चेक कर लेते हैं स्कैनर पे, क्योंकि आज थोड़ा गैरेज पे काम ज़्यादा है तो इसी वजह से जो इसका वीडियो शूट नहीं कर पाए हैं। तो ऑटोमेटिक और चलना है हमें फोर्ड में फीगो। यस
सिस्टम सिलेक्शन, पीसीएम, तो रीड फॉल्ट कोड, रिसीव। तो फ्रेंड्स ईयर मार्क्स ए क्या नाम 12P1201 सिलेंडर 1 इंजेक्टर ओपन शॉट क्लियर, इसको डीटीसी क्लियर कर देते हैं, कंप्लीट, ओके। और अभी इसमें दिखा देगा ईयर मार्क्स का, कि उसकी सॉकेट जो ईयर मार्क्स से खींची है। तो गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो ये गाड़ी स्टार्ट। तो फ्रेंड देख सकते हो एक्सीलेटर जो तो हमारा आ चुका है, एक्सीलेटर आ चुका है। सूरज भाई लाइट जो थी वो भी चली गई है। और इसमें रिफ्लेक्स करते हैं, देखते हैं इसमें डीटीसी इंजेक्टर 1 का बनता है या नहीं बनता है। तो फ्रेंड्स नहीं बना है और काम जो था हमारा हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये आरपीएम देख सकते हो, गाड़ी में पिकअप भी आ चुका है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।